से हे व्हाट्सअप गाइस। तो कैसे हो आप सभी लोग। वेलकम बैक टू अनदर गेम प्ले वीडियोस। तो आज हम लोग दोबारा से खेलने जा रहे हैं ब्लॉक्स फ्रूट। तो गाइस ये ब्लॉक्स फ्रूट अभी जो गेम है 2024 में बहुत ज़्यादा फेमस हो रही है, जो क्योंकि इसकी जो ग्राइंडिंग है ना, आजा मेरे साथ ट्रेड कर ले इधर इधर, क्योंकि इसकी जो ग्राइंडिंग, अरे भाग गया, चलना ट्रेड करते हैं ना, आजा ना, मर मुझे। तो इसकी जो ग्राइंडिंग है ना भाई, क्या नेक्स्ट लेवल, इसमें मेहनत बहुत नेक्स्ट लेवल पड़ती है। और मेरी इन्वेंट्री में अभी देखें तो फिर अभी हमारे पास है ओनली साउंड, अच्छी इन्वेंटरी है। और ओ भाई मीटियोराइट भी अच्छी, मैंने फजीता को मारा था ना ऐसे ही। और अपने स्टेट्स भाई साहब क्या मस्त है वे। तो बेसिकली मेरा न्यू अकाउंट है, मेरे मेन अकाउंट भाई बहुत तगड़ा है मेरा मेन अकाउंट। हो यार, क्या मेरे मेन अकाउंट में अभी क्या भी आ सकते हो, पर क्या मैं आना नहीं चाहता। तभी हम लोग इधर बेसिकली करते हैं ग्राइंडिंग। मेरे को बेसिकली चाहिए बस रेस V2। अब मैं आप सोचिए कि मैं 860 लेवल पे ये स्वॉर्न पायरेट्स को क्यों ग्राइंडिंग कर रहा हूँ, क्योंकि भाई ये जो स्वॉर्न पायरेट्स है ना भाई बहुत ज़्यादा एक्सपी देते हैं। मतलब है ना, ये जो फैक्ट्री स्टाफ है वो है ना बहुत ज़्यादा दूर होते हैं ना, इसलिए बता रहा हूँ मैं। और हाँ, आप सोचोगे कि मेरी ब्लिज़र्ड में फुल मास्टरी नहीं है, तो आज की वीडियो में हम लोग मास्टरी करेंगे ब्लिज़र्ड को और करेंगे कुछ PvPs। आई थिंक हम लोग PvP कर सकेंगे। ये देखो अभी मेरे, अबे 220 कब हो गई है भाई, मतलब 218 पे छूट रखा था। ओके, वाइट आउट ब्लिज़र्ड चोरी की, सारे के सारे लोग मर गए भाई। ब्लिज़र्ड की मास्टरी भाई एक अप हुई अभी फिर। अच्छा ब्लॉक पे ये अप हुआ ना, हाँ ये तो इधर ब्लॉक पे 84 प्लस 884 है भाई हमारा ब्लॉक पे पूरा, मतलब 800 ही है प्लस उसमें 884 है ना। ये बूम हाउलिंग विंड, अबे गलत जगह पे यार मार दिया वे। 808 लेवल और हम लोग को ऐसे ही तरीके से करनी कर रहे हैं गाइस। मैं आपसे मिलता हूँ जब भी मैं थोड़ा हायर लेवल का हो। गाइस अभी एक बंदा है ना कैफ़े में ना पोर्टल दे रहा है, तो हम लोग उससे जाके थोड़ा ज़रा पोर्टल ले लेते हैं। उसका मैसेज आया है, ओके ओके, ये रहा। चल चल चल, आजा आजा, पोर्टल दे। हाँ, साउंड मैग्मा लाइट T-Rex NH नॉट हैव, जंप कर दे। तेरे को ना एक दिन में बहुत गंदा मारूंगा, तेरे को वापस करेगा ट्रेड। देखो देखो बदतमीज देख रहे हो, बदतमीज। इसको तो मैं PvP करता हूँ, आजा PvP करेगा भाई ये नहीं दिखाना यार, तो मैं उसको बताता हूँ। आई थिंक मैं हारूंगा। उसके पास फ्लेम फ्रूट है। मैं माफी चाहता हूँ आपसे भैया, मेरे मुंह से निकल गई, माफ कर देगी भाई। भाई उसके बंदे के पास आगे कर, मैं फिर भी ना थोड़ा डैमेज डैमेज कर दे थोड़ा। हील भाई, खतरनाक लेवल की भी चल रही भाई इधर तो एकदम। को बताऊंगा भाई, कोई तो T-Rex में ट्रांसफॉर्म हुआ। ओ भाई क्यों पंगे लेता हूँ मैं इन लोग को। मेरी ब्लिज़र्ड की फुल मास्टर जो मैं इनको बताता हूँ भाई, खतरनाक लेवल की PvP हो रही यार इधर। क्या रे, भाग, इससे कर सकता हूँ ना PvP करेगा। हाँ नूबड़े करेगा। ट्रेड ओके मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं, मेरे पास तो बहुत अच्छा फ्रूट है।
क्या कुछ अच्छा ऑफर है क्या? नहीं, मैं तेरे को रबर और डाक के बदले में तेरे को ये दे सकता हूँ। क्विक ओनली, क्विक इनली लिख दिया मैंने। एक्सेप्ट गुड डील। भाई हमको लेजेंडरी फ्रूट मिलेगा क्या? सच में जंप नहीं करेगा ना? ओ या भाई हम लोगों ने लेजेंडरी फ्रूट कमा दिया भाई। एक कोने का हमारे पास लेजेंडरी आएगा क्वेक। अच्छा भाई मैंने मैग्मा और लाइट नहीं देखी, क्योंकि भाई मैग्मा और लाइट है ना बहुत, आपने भी अवेकन मैग्मा देखा ही होगा भाई, क्या मस्त था ना अवेकन मैग्मा। भाई मेरे को सच में अवेकन मैग्मा ने क्या गंदा मारा है। मेरे पास ये अटैक खुल जाए ब्लिज़र्ड में, इन लोग को बताता हूँ असली बाप कौन है इन लोग का। अभी तो भाई फिलहाल हम लोग ग्राइंडिंग करते थोड़ी। अच्छा अभी हम लोग की थोड़ा, मैं आपसे थोड़ी देर बाद मिलता हूँ भाई। अभी एक बंदा बोलो ट्रेडिंग कित्सूने भाई। बाय बाय आराम से। बेचारे को इतना लो हेल्प करे, तेरे को भी इक्वली करना चाहिए ना। ले और खमार यार, भाई मज़ा आ रहा है ना ग्राइंडिंग में। ब्लॉक फ्रूट ग्राइंडिंग इज टू ओपी। बस ये हम लोग को कौन सी भी स्ट्रेंज आइटम मिल जाए ना भाई, फिर तो मज़े ही आ गए। 2 लेवल बढ़े इससे। हम लोग का दूसरा भी टास्क है एक, तो हम लोग को V2 भी अवेकन करेंगे भाई, क्योंकि V2 के बाद हम लोग डायरेक्ट है ना V3 अवेकन, क्योंकि रैबिट रेस का जो V3 है ना इजी है, बस उसमें पैसे कलेक्ट करने में हालत ख़राब हो जाती है, वो बात अलग है। पर भाई एकदम इजी है, बस 30 चेस्ट कलेक्ट करने, ज़्यादा कुछ काम नहीं है, बस पैसे देने में थोड़ी हालत ख़राब हो जाती है, क्योंकि 2 मिलियन कौन देगा भाई? वो भी रेस V3 अवेकन करने के लिए मैं दे सकता हूँ, मैं दूंगा ना भाई। अरे यार ये 6 बंदे को मारना है ना सबसे ईजीएस्ट काम। मैंने ऑरा लगाया हुआ है ना। हाँ क्योंकि मेरे कब से फर्स्ट से हो रहा है ना, यही स्टेज पे ही है यार। भाई क्या इजीली ये लोग मच्छरों की तरह मर रहे हैं मेरे से, मच्छरों की तरह। ब्लिज़र्ड ओपी है भाई ग्राइंडिंग के लिए। भाई लेपर्ड कित्सूने दे रहे हैं यार। भाई मेरे को तुम लेपर्ड भी तो भाई, मैं कित्सूने लेपर्ड के बदले भी ट्रेड कर दूँ। मजाक करे कौन करेगा? 4 लेपर्ड का 1 कित्सून आता है आई थिंक। ये लो वाइट आउट लो तुम लोग। भाई मर गए। मेरे को लगा वाइट आउट से मुझे शूरिकेन भी मारना पड़ेगा। भाई हमारा फूड भाई खतरनाक होते जा रहा है। सब मैं 800 इक्वली कर दूंगा मैं, बस ये शॉट और गन को लेकर। और भाई पहली बात ये बताओ, स्टैट्स में मैंने गन में 70 मास्टरी कैसे, नहीं गन में 22 मास्टरी कैसे है भाई? मैं गन में एक्चुअली में मास्टरी लगाया ही नहीं हूँ। गन यूज़ कौन करती, क्या होता है भाई ये गन से? क्या होता क्या यहाँ ये गन से? देख रहे हो निशाना? ओ निशाना लगा, अच्छे से लगा निशाना। और इनका रीलोडिंग टाइम भाई मेरे एक जन्म थोड़ी गन पे मास्टरी लगा देते हम लोग, पर क्या है ना आलसी बहुत हुआ। मैं हम लोग का ब्लॉक थोड़ा मैक्स आउट हो गया ना, मतलब थोड़ा ये लोग इतने में मर गए क्या? मेरे को आई थिंक शूरिकेन भी मारना पड़े, हाँ मारना पड़ेगा। 3 बंदे अलाइव है, तीनों 3 मर गए। ओके अनस्टॉपेबल फोर्स, ये कौन सा टाइटल है भाई? मेरे पास तो ये वाला टाइटल है, द अनडिफीटेबल वन। भाई टाइटल का क्या काम है क्या, जब भी मैं टाइटल का उल्टा कर रहा हूँ हैं? कुछ काम है टाइटल का?
थोड़े स्टैट्स में ब्लॉक में भी लगाना पड़ेगा मुझे। थोड़े स्टैट्स ब्लॉक शूट में लगाने पड़ेगा। प्लीज ट्रेडिंग दो। ओ एक्चुअली में हम लोग की हद है, औकात है क्या डॉग करने की। मेरे को पता है मैं हद से बाहर जा रहा हूँ गाइस। क्वेक और साउंड के बदले कौन डो देगा बे। ओ भाई साहब इधर तो बहुत सारे जन हैं। ना ओके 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 मैं इधर आ। हाँ हाँ ब्लू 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 अवतार। हाँ गोजो, ये गोजो है ना। मैं इसके बदले सैंड फैल्कन फ्लेम दूंगा। चल स्पाइक भी ऐड कर ले लो। स्पाइक 1 मिलियन डार्क मैं एक्सेप्ट करूँगा क्या। आइस ओनली आइस इन घटिया नहीं फ्लेम एक्चुअली मैं रिमूव कर देता हूँ। मैं एक्चुअली में जंप करने वाला हूँ। एक्चुअली में स्प्रिंग हाँ करना भी नहीं है मेरे को। करेगा कौन। और हाँ ओए मेरा दोस्त ठाकुर कैसा है। क्या चाहिए भाई तेरे को। क्वेक दिया बता क्या चाहिए। ये हेल ना मैं इसके साथ करूँगा ट्रेड। समझा कुछ अच्छी ट्रेड देगा भाई। मेरे को 2 सच में चाहिए पर क्या है वो भी 2.8 मिलियन का था। इससे अच्छा मैं मेरी DC3 अवेकन कर दूँ। और हाँ ये मैं फ्रूट ब्लिज़र्ड का जो अवेकनिंग भी नहीं होता ना भाई ये ब्लिज़र्ड 2 में देख रहे हो तुम लोग। गो अवे यू क्या रे ये मेरी बेइज्जती तो नहीं कर रहा ना। हाँ मेरी बेइज्जती नहीं कर रहा क्योंकि मैं नूब तो नहीं हूँ। W यू चाइल्ड जी क्या कर रहे यार ये लोग चैट में कुछ अच्छा ही नहीं करते भाई ये लोग। मतलब जो गेम में जो मज़ा आता है ना वो ग्राइंडिंग करने में। और ग्राइंडिंग का फल हमें कैसे मिलता है ऐसे। वाइट आउट जो बच्चे हुए खत्म हो गए सारे। बहुत अच्छा चल रहा है यार आज तो भाई ब्लिज़र्ड का मैक्स मतलब 250 तो ले जाना है यार। ब्लिज़र्ड बहुत मज़ा आ रही है ब्लिज़र्ड में। क्या बहुत आ रही है मतलब अटैक ना वो बहुत डैमेज करता है। 9000 दोनों को मिल जाते हैं। तू खत्म कैसे नहीं हुआ। तू खत्म से बदतमीज खत्म नहीं हुआ। एटलीस्ट 720 लेवल करके तो भाई वीडियो तो एंड करेगी क्या भाई मेरे को ये फिस्ट ऑफ डार्कनेस चाहिए। नूब हैव सेव ट्रेड एक बार कैफे में जरा नजर मार के आते क्या चल रहा है कैफे में। गोजो इधर बैठा हुआ। I got a blizzard just trade I have offer for blizzard I have offer for blizzard I have offer for blizzard good offer। तू जा अबे तू जा ना। इधर आ
ओए इधर, हाँ इधर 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 इधर, बैठ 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 बैठ, आराम से बैठ। ओके साउंड मैं लाइट फिर नहीं, ब्लिजर्ड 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 ओनली ओनली ब्लिजर्ड भाई, ब्लिजर्ड ही चाहिए भाई। ट्रेड कर लो, ट्रेड भाई, बहुत फ्रूट है मेरे पास, इधर आओ। ये देख रहे हो तुम लोग, और देखिए तुम लोग की हैं, ट्रेड करो तुम लोग कभी इधर। ये ईसा, रबर, गोस्ट, रबर के बदले में फ्लेम दो। नहीं मेरे को नहीं चाहिए। ओके कोई बात नहीं। और हमें 2200 फ्रेगमेंट्स कैसे कमाए वो सीक्रेट है। एक सेकंड, फजीता को मारे क्या? बॉस फजीता मारते ना, चलो ना आ जाओ। आज हम लोग मारेंगे बॉस फजीता को। प्लीज ट्रेड। मेरे को लगा कोई एनपीसी, तो इसको भी उड़ा के चलते हैं। वाटर पंच, बंदे के पास लेपर्ड है, ब्लिजर्ड है, सब कुछ है उसके पास। तो गाइस इस वीडियो के लिए इतना ही। तब तक के लिए टेक केयर।